तो हेलो गाइस, आज मैं आपको बताने वाला हूँ अपने एक चैनल में कि कैसे आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में आईफोन 6s की ओरिजिनल रिंगटोन कैसे लगाएं। तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप अपने किसी भी ब्राउज़र में चले जाइए। मोबाइल रिंगटोन्स, यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, इसे आप डाउनलोड कर लीजिएगा। मैं नहीं करूँगा क्योंकि मैंने करा हुआ है। फिर आप अपने डाउनलोड्स में जाके यहीं से जा सकते हैं। यहाँ पे शो करिए, इसे डाउनलोड कर। यहाँ पे 3 डॉट्स दिखेंगे आपको, इन्हें क्लिक कीजिए। ओपन विद का ऑप्शन आएगा, आप किसी से भी कर सकते हैं, मैं आई म्यूज़िक से करूँगा। ये देखिए ओपन हो गई। अब ये आपको जो साइड में मिलता है, इसे दबाएं। फिर आप अब जाइए आई म्यूज़िक ऐप में। मेरा आई म्यूज़िक है, आपका कुछ और भी हो सकता है। यहाँ पे आप देखिए कहाँ है, और ये रही 7120 डाउनलोड आईफोन 6 ओरिजिनल रिंगटोन। इसे क्लिक कीजिए, ये आ गया। अब ये साइड के नोटिफिकेशन बार को दबाइए, एडिट रिंगटोन का ऑप्शन आएगा। आपको सिम 1 इनकमिंग कॉल की रखनी है, 2 की रखनी है, मैसेज की रखनी है, अलार्म की रखनी है, आप जिसकी भी रखनी है रखनी है। तो ओके गाइस, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना। और बाय।